हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आज मैं आपको ओल्ड एज सिरप का एक डिटेल रिव्यू देने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओल्ड एज सिरप जो है ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। इसकी प्राइस की हम बात करेंगे, कौन सी ब्रांड की बनाई हुई है इसकी बात करेंगे, और इसके डोज क्या है इसके बारे में भी बात करेंगे, और डॉक्टर इसको कितना रिकमेंड करते हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देखें तो ये एसएच की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एसएच फार्मास्यूटिकल लिमिटेड की बनाई हुई प्रोडक्ट है। इसके प्राइस 88 रुपीज़ है और ये 100 ml के पैक में आती है। यहाँ पे इसके अंदर साल्ट की बात करें, मॉलिक्यूल की बात करें, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और ग्वानिफेंशन का इस्तेमाल किया गया। यहाँ पे आप देखें तो सेट्रिजिन पर 5 ml में देखें तो 5 mg, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg और ग्वानिफेंशन 50 mg जो है वो इस्तेमाल की गई है। ये बहुत ही बढ़िया सिरप है। इसके अंदर मैं बोतल दिखा देना चाहता हूँ, इस तरह की कार्टून पैक में ये आती है। यहाँ पे आप देखें तो इस प्रकार की बोतल जो है वो आपको देखने को मिलेगी। ये हर रजिस्टर्ड मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगी। तो खास करके अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या है, यानी कि कफ एंड कोल्ड की अगर आपको समस्या है, तो वहाँ पे ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। ये सिरप जो है बहुत ही क्विक और जल्द रिलीफ आपको देती है। इसके डोज की बात करें तो इसके डोज आप अपने डॉक्टर की सलाह से भी ले सकते हैं, और अगर आप एडल्ट हैं तो इसको 10 ml 3 टाइम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दूसरी चीज़ है कि अगर आप चाइल्ड हैं यानी कि 5 ईयर से नीचे हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। हालांकि अगर आप 5 ईयर के हैं तो आप 4 से 5 ml 3 टाइम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सेट्रिजिन भी मिलाया गया है। तो थोड़ी सी इसके साइड इफेक्ट भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि सेट्रिजिन जो है वो थोड़ी सी आपको नींद जैसी लगती है, यानी कि आलस जो है उससे आ सकता है। तो इस सिरप को लेने के बाद आपको थोड़ी सी सुस्ती या फिर नींद जैसी समस्या हो सकती है, तो उससे बिल्कुल ना घबराएं। एक चीज़ करना है कि जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आप तुरंत से पानी का इस्तेमाल ना करें। इसका इस्तेमाल के आधे घंटे के बाद ही आप अपने पानी का इस्तेमाल करें, और जब भी आपको इस तरह की सर्दी खांसी वाली समस्या होती है तो आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। और फ्रेंड्स, अगर आप इस सिरप से और भी बेटर रिजल्ट चाहते हैं तो आप इसके साथ एंटीबायोटिक टैबलेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटीबायोटिक टैबलेट्स में जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन 500 की या फिर लिवोफ्लोक्सासिन 500 की टैबलेट आप इससे इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर अगर आप इन दोनों को नहीं यूज करते हैं तो आप एमोक्सिसिलिन पोटेशियम कैल्विनेट का इस्तेमाल जो है वो आप कर सकते हैं, तो और भी बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगी। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।